176ତମ ସ୍ୱାଧୀନତା ଦିବସ ଆଜି ବଡ଼ବିଲ୍ ସହରର ସମସ୍ତ ଅଞ୍ଚଳରେ ପାଳନ ହୋଇଯାଇଛି। ବଡ଼ବିଲ୍ ପୌରାଧ୍ୟକ୍ଷ ଲକ୍ଷ୍ମଣ ମହାନ୍ତ ବଡ଼ବିଲ୍ ବିକାଶ ମହଲରେ ଆୟୋଜିତ ସ୍ୱାଧୀନତା ଉତ୍ସବରେ ପତାକା ଉତ୍ତୋଳନ କରିଥିବା ବେଳେ ବଡ଼ବିଲ୍ ତହସିଲଦାର ଆଲୋକ ପଟେଲ, ତାଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟାଳୟ ଓ ପୋଲିସ ଏସ୍ଡିପିଓ ହିମାଂଶୁ ବେହେରା ନିଜ କାର୍ଯ୍ୟାଳୟ ସହ ସେଣ୍ଟ ମାରି ସ୍କୁଲରେ ପତାକା ଉତ୍ତୋଳନ କରିଥିଲେ। ଠିକ୍ ସେହିପରି ବଡ଼ବିଲ୍ ଥାନା ଅଧିକାରୀ ନିଜ ଥାନାରେ ପତାକା ଉତ୍ତୋଳନ ସହ ସ୍ଥାନୀୟ ପତ୍ରକାର ସଂଘ, ରିଜିଓନାଲ ମିଡ଼ିଆ ଫୋରମ ଓ ସ୍ୱେଚ୍ଛାସେବୀ ସଂଗଠନ ସେବାରେ ମଧ୍ୟ ଜାତୀୟ ପତାକା ଉତ୍ତୋଳନ କରିଥିଲେ। ବଡ଼ବିଲ୍ରେ 75ତମ ଆଜାଦିକା ଅମୃତ ଉତ୍ସବକୁ ଚିର ସ୍ମରଣୀୟ କରିବା ପାଇଁ ଏକ ଜାତୀୟ ପତାକା ରାଲିର ଆୟୋଜନ ହୋଇଥିଲା, ଯେଉଁଥିରେ ବଡ଼ବିଲ୍ ସହରର ଶହ ଶହ ଜନତାଙ୍କ ସହ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନେ ଭାଗ ନେଇଥିଲେ। ସ୍ୱେଚ୍ଛାସେବୀ ସଂଗଠନ ଖୁସି ଦ୍ୱାରା ଏକ ଭକ୍ତି ନାଟକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ମଧ୍ୟ ଆୟୋଜନ କରାଯାଇଥିଲା। ସରକାରଙ୍କ କଟକଣାର ପ୍ରଭାବ କିଛି ଜାଗାରେ ଅନୁଭୂତି ହୋଇଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଲୋକମାନଙ୍କ ସ୍ୱାଧୀନତା ଦିବସ ପାଳନ ଉତ୍ସାହ ସବୁ ସ୍ତରରେ ଉପଲକ୍ଷିତ ହୋଇଥିଲା। ମୋ ନାଁ ହେଉଛି ଆଦିତି ମହାନ୍ତି। ଆଉ ଇଟ୍ସ ଭେରି ଲାଇକ୍ ଅ ପ୍ରାଉଡ୍ ମୋମେଣ୍ଟ କି ମୁଁ ବଡ଼ବିଲ୍ରୁ ଯେଉଁଠୁ ମୁଁ ଅଛି ସେଇଠି ଗୋଟେ ଏମିତି ଏନ୍ ଜି ଓ ଅଛି ଯିଏ ବହୁତ ପ୍ରୋଗ୍ରେସ୍ କରୁଛି ଆଣ୍ଡ ଅଲ୍ ଓଭର୍ ଇଣ୍ଡିଆ ବି ସେମାନେ ଏଇନା ୟୁନୋ ଯେମିତି ଆପଣ କହିଲେ କି ପ୍ଲାଣ୍ଟେସନ୍ ଡ୍ରାଇଭ୍ସ ହେଲା କି ସେମାନେ ଛୁଆମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏଡୁକେସନାଲ୍ ଡ୍ରାଇଭ୍ସ କରୁଛନ୍ତି ଆଣ୍ଡ ଯେମିତି ମାମା କହିଲେ ୱି ଆର୍ ଅ ମଦର୍ ଡଟର୍ ଡୁଓ ଆଣ୍ଡ ୱି ଆର୍ ଫ୍ରମ୍ ଓଡ଼ିଶା। ଆଉ ଆମେ ଫର୍ ଦ ଭେରି ଫର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଇନ୍ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଓଡ଼ିଶା ଗୋଟେ ନ୍ୟାସନାଲ୍ ବ୍ୟୁଟି ପେଜେଣ୍ଟ କରୁଛୁ, ୱିଚ୍ ଇଜ୍ ମିଷ୍ଟର ମିସ୍ ଆଣ୍ଡ ମିସେସ୍ ଇଣ୍ଡିଆ କସ୍ମୋନେସନ୍ 2022, ଯେଉଁଟାରେ କେ ଆଇ ବି ଆମ ସାଙ୍ଗରେ ଏସୋସିଏଟେଡ୍ ଅଛି ଆଜ୍ ସୋସିଆଲ କଜ୍ ଆଣ୍ଡ ୱି ଆର୍ ଭେରି ପ୍ରାଉଡ଼। ଇଟ୍ସ ଅ ଭେରି ପ୍ରାଉଡ଼ ମୋମେଣ୍ଟ କି ଆମ ପାଖରେ ଏମିତି ଗୋଟେ ୟୁନୋ ଏନ୍ ଜି ଓ ଅଛି ଯିଏ ଆମକୁ ବହୁତ ସପୋର୍ଟ କରୁଛି ଆଣ୍ଡ ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ଆଗକୁ ବଢ଼ିବା ପାଇଁ ହେଲ୍ପ କରୁଛି ଆଣ୍ଡ ୟା ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ୱାଟ୍ ଆଣ୍ଡ ଛୁଆମାନେ ବହୁତ ଏନ୍ଥୁସିଆଷ୍ଟିକାଲି ଆଜି ଆସିଛନ୍ତି, ସୋ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଅ ଭେରି ହ୍ୟାପି ଡେ ଫର୍ ଆସ୍। ମୁଁ ଅଞ୍ଜଳି ମହାନ୍ତି, ବଡ଼ବିଲ୍ ରୁହେ, କେଉଁଝର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟର। ଆଜି ମୋତେ ଏଠି ଇନଭାଇଟ୍ କରିଛନ୍ତି ଖୁସି ଇନକ୍ରେଡ଼ିବଲ୍ ଦ ଭାରତ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ବଡ଼ ସୋସିଆଲ୍ କଜ୍ ନେଇକି ଏମାନେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଛନ୍ତି ଆଉ ମୁଁ ଏଇଠି ଆଜି ଏ ସମସ୍ତଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ଛିଡ଼ା ହେଇଛି ଆଉ ସେମାନଙ୍କୁ ହାର୍ଦ୍ଦିକ ମାନେ ଶୁଭକାମନା ଦେଉଛି ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଡେ ପାଇଁ। ସେମାନେ ଯେଉଁ ଭାବରେ ଆଗକୁ ବଢ଼ି ଚାଲିଛନ୍ତି, ଅଲ୍ ଦ ବେଷ୍ଟ ଟୁ ଅଲ୍ ଅଫ୍ ୟୁ। ଆଉ ତା ସାଙ୍ଗରେ ମୁଁ ଆଉ ଗୋଟେ ଆନାଉନ୍ସ କରିବାକୁ ଯାଉଛି କି ଓଡ଼ିଶାରେ ଫର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ପାଇଁ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛୁ ଗୋଟେ ବ୍ୟୁଟି ପେଜେଣ୍ଟ, ଯେଉଁଟାକି ମଦର୍ ଡଟର୍ ଡୁଓ ମା ଝିଅ ମିଶିକି କେବେ କରିନାହାନ୍ତି। ଆମର ଗୋଟେ ଚେଷ୍ଟା ଓ ତା ସାଙ୍ଗରେ ଆମର ଏଇ ଖୁସି ଇନକ୍ରେଡ଼ିବଲ୍ ଭାରତର ମେମ୍ବର୍ସ ମାନେ ସୋସିଆଲ୍ କଜ୍ ହେଇକି ଯୋଡ଼ିଛନ୍ତି, ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେଉଛି ଆମ ସାଙ୍ଗରେ ଯୋଡ଼ିବା ପାଇଁ। ଆଉ ଅଲ୍ ଦ ବେଷ୍ଟ ଟୁ ଅଲ୍ ଅଫ୍ ୟୁ ଟୁ ଏମିତି ଡେ ବାଇ ଡେ ପ୍ରୋଗ୍ରେସ୍ କରନ୍ତୁ। ଆମେ ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ବଡ଼ବିଲ୍ରେ ଖୁସି ଇନକ୍ରେଡ଼ିବଲ୍ ଭାରତ ଗ୍ରୁପ୍ ଅଛି କି ବହୁତ ସମୟରେ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବା ସହିତ ପରିବେଶ ସାଙ୍ଗରେ ବି ସେକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିଛନ୍ତି, ଗଛ ଲଗାଇବାଠୁ ଆରମ୍ଭ କରି ସବୁ ଜିନିଷ କ'ଣ କହିବେ ଗ୍ରୁପ୍ ବିଷୟରେ। ମୁଁ ଏମାନଙ୍କର ଆଗରୁ ବି ଦେଖିଥିଲି, ବହୁତ ଅଲଗା ବି ଏନ୍ ଜି ଓ ଅଛନ୍ତି, ବହୁତ କାମ କରୁଛନ୍ତି, ବଟ୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ମୋତେ ଲାଗିଲା ଏମାନେ ଯେଉଁ ଭାବରେ ଷ୍ଟେପ୍ ନେଇଛନ୍ତି ମୋତେ ଲାଗିଲା କି ଆଠୁ ଭଲ ଷ୍ଟେପ୍ କିଛି ହେଇପାରିବନି। ମୁଁ ଇନ୍ଦ୍ରମଣି ବେହେରା, ମାର୍କ୍ସବାଦୀ କମ୍ୟୁନିଷ୍ଟ ପାର୍ଟିର ଜିଲ୍ଲା ସମ୍ପାଦକ। ସାର୍ ଆଜି 75ତମ ସ୍ୱାଧୀନତା ଦିବସ ଅବସରରେ ସାରା ଦେଶବାସୀଙ୍କୁ କ'ଣ ଶୁଭେଚ୍ଛା ଦେବେ ସାର୍? ଆମେ ତ ଏଇ ଭାଷା ଏଇ ବାର୍ତ୍ତା ଆଜି ସାରା ଦେଶବାସୀକୁ ଦେଉଛୁ ଯେ ଯେଉଁ ବ୍ରିଟିଶ ସାମ୍ରାଜ୍ୟବାଦୀ ଶକ୍ତି ପାଖରୁ 1947 ଆମେ ଯେଉଁ ସ୍ୱାଧୀନତା ହାସଲ କରିଥିଲେ, ଇଏ ସ୍ୱାଧୀନତା ଥିଲା ଅନେକ କଷ୍ଟଲବ୍ଧ। ଏ ସ୍ୱାଧୀନତା ପାଇବାରେ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଯେଉଁ ହଜାର ହଜାର ସଂଖ୍ୟକ ବୀର ଶହୀଦମାନେ ନିଜର ଜୀବନଦାନକୁ ବଳିଦାନ ଦେଇଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ଆମେ କେବଳ ସମ୍ମାନ କରିବା ନାହିଁ, ସମ୍ମାନ ଦେବା ସହିତ ସେମାନଙ୍କର ଯେଉଁ ଇଚ୍ଛାଟା ଥିଲା ଯେ ମୋ ଦେଶ ସ୍ୱାଧୀନ ହେଲା ପରେ ମୋ ଦେଶର ସାଧାରଣ ନାଗରିକ ତାକୁ ଯେଉଁ ଏ ଦେଶ ପାଇଁ ଯେଉଁ ସମ୍ବିଧାନ ତିଆରି ହୋଇଛି, ଏକ ସାର୍ବଭୌମିକ ସମ୍ବିଧାନ, ଏକ ଗଣତାନ୍ତ୍ରିକ ରାଷ୍ଟ୍ର, ଏକ ସର୍ବଧର୍ମର ରାଷ୍ଟ୍ର, ସିଏ କେବଳ ବଞ୍ଚିକି ରହୁ ଏବଂ ଏ ଭାରତ ବର୍ଷର ମଣିଷକୁ ତାର ଯେଉଁ ରହିଛି ମୌଳିକ ଅଧିକାର ତାକୁ ସେ ସର୍ବତ୍ୱ କାଳେ ସେ ବଞ୍ଚିକି ରହିବ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସେ ଅଧିକାର ମିଳୁ, ଏଇ କଥା ହିଁ ଆମେ ଆଜି ବାର୍ତ୍ତା ଦେବା ସହିତ କହିବୁ। ହେ ମୋର ପ୍ରିୟ ଭାରତବାସୀ, ସେ ଶ୍ରମିକ କୃଷକ
श्रमजीवी मनीष साधारण जनता आज आमको एक है कि जो संविधान आज संकट आसी स्वाधीनतार जो संकट आसी जो माने आज देश को विभाजन करने को चाहते थे 1947 विभाजन होती पुणि थे भारत वर्ष को कौन सी धर्म ना विभाजन करने को आसतु आम दवा ना यही हूँ आज दिन सबुठ बड़ हूँ आम पक्षर आह्वान यही आह्वान कर समस्त देशवासी को अनुरोध कर रणभूमि समस्ते जोग दिंतु नलिनीकांत महंत सरस्वती शिशु मंदिर घर घर तिरंगा हर हर तिरंगा जो अच्छे प्रधानमंत्री नारा आम सब पूरा बड़बिलटा आम भारत माता अच्छा तेणु बड़बिल सारा जागरण करने समस्त स्टूडेंट टीचर्स आमर म्युनिसिपल हाई स्कूल जीएनके आउ जीएचके विद्यालय आ सरस्वती शिशु मंदिर एम तीन जन सहायतार आमर बड़बिल नगर रे सब परिक्रमा हम सब स्टूडेंट मैंने टीचर्स मैंने जिते सब जनसाधारण बड़बिल समस्ते तिरंगा यात्रा रे सब सामिल होती आज आम एक विशेष दिवस तेनाली समस्ते सामिल करुच्छू भारत माता की जय। मो ना श्री रघुनाथ बारिक आडभोकेट बड़बिल जुडिशियल कोर्ट। सर ये 75वां स्वाधीनता दिवस अवसर रे सारा भारतवासी को एवं सारा ओडिशावासी को कौन शुभेच्छा देबे? स्वाधीनतार 75 वर्ष पूर्ति अवसर रे आज जो अमृत महोत्सव पालित होमर भारत प्रिय प्रधानमंत्री श्री नरेन्द्र मोदी आह्वान रे वास्तविक अति महनीय पदक्षेप एभली पदक्षेप जारी रहा दरकार आम जो कष्टलब्ध स्वाधीनताटा को किमती सबुदिन अक्षुण्ण रखा से मन पकेबार समय आम देश स्वाधीनता जो वीर जवान मैंने स्वाधीनता संग्राम मैंने लहु लुह ढाड़ी देश को स्वाधीन कर आज टे स्मृतिचारण करवा आदर्श अनुप्राणित होगा से धैय होटा जीवन लक्ष्य हो। सर बड़बिल सहर आज पालन करागला सर बड़बिल सहर में अमृत महोत्सव खूब धूमधाम पालित होगा एभली माहौल सर आज स्वाधीनता दिवस कौन कह स्वाधीनता दिवस किपन कर एभली माहौल मुझे आगु के देखी नहीं यहाँ प्रथम देखिली वास्तविक ये 75 वर्ष पूर्ति अवसर में जो भाव लोकंर सचेतनता जगृत होता वास्तविक चिंता करार कथा एणु यहाँ आम समस्त देशर स्वाधीनता किमती आम समस्ते एकत्रित हो देशर स्वार्थपाई कार्य करवा से आज मन पकड़ समय आतुल गिरी खुशीद इन क्रेडल भारत ग्रुप प्रेसिडेंट आज 75वां स्वाधीनता दिवस बड़बिल कौन प्रोग्राम चलती जीतु बहुत समय देखा मिले कि आप ग्रुप बहुत किसी ना कि कार्यक्रम करपढ़ा आरंभ कर सबकि जिन कर स्वाधीनता दिवस फर्स्ट ऑफ ऑल मुझ समस्त कहना चाहिए हैप्पी इंडिपेंडेंस डे आज आम देश 75वां अमृत महोत्सव पालन करुच्छे तो आमपाई बहुत एटा प्राउड मोमेंट आज मोमेंट आम ग्रुप गोटे छोटे प्रयास कर पानी पेट्रियोटिक सॉन्ग एवं डांस कंपटीशन गोटे अच्छी तो आज आम से प्रोग्राम चलती आमको ये जोग देवाई मिसेस अंजलि त्रिपाठी एवं से आम सहित एसोसिएट अच्छा गोटे बड़ प्रोग्राम नेशनल पेजेंट रो जोड़ा कि मिस्टर मिस एंड मिसेस कोस्मो तो से के आई भी और मदर डॉटर डुओ मिसिकी आम गोटे प्रोग्राम करुचु तो से आम समस्ते मिसिकी प्रोग्राम आज एंजॉय करूँ पिला सहित बहुत हैप्पी मोमेंट स्पेंड करूँ से ही आज प्लान अच्छे। मेरा नाम मनीष ठाकुर है और मैं खुशी ग्रुप का सेक्रेटरी हूँ। आज इंडिपेंडेंट डे क्या बोलेंगे क्या कार्यक्रम कर रहे हैं आप लोग? आज इंडिपेंडेंस डे है काफ़ी खुशी का पल है। आज आप देख ही सकते हैं हमारे जो छोटे छोटे बच्चे हैं यहाँ पे आज अच्छा आज डांस परफॉर्मेंस देने वाले हैं पेट्रियोटिक सॉन्ग में और कुछ एक्टिंग भी होगा। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि खुशी ग्रुप तब से आज तक काम कर रही है जब कोविड के समय में कोई भी संस्था और कोई भी लोग सबको जब अपने घर में थे तो ये खुशी ग्रुप ही था जो सबको आगे आ करके बिना अपना जान का परवाह किए हुए सभी लोगों का हेल्प किया। सबके घरों में फूड कपड़ा राशन पानी सब कुछ हम लोगों ने पहुंचाया। तो मैं बस यही कहूंगा कि जैसे ये खुशी ग्रुप अपना काम के दम पे आज आगे बढ़ते जा रहा वैसे ही बड़बिल के हर एक लोगों से बस इतना ही अनुरोध है कि आप लोगों से भी जितना हो पाता है बड़बिल के लोगों के लिए क्योंकि आप लोग भी यहीं रहते हैं यहीं पे काम करते हैं तो इन लोगों के लिए थोड़ा भी अगर आप 1% भी करेंगे तो किसी ना किसी व्यक्ति का हेल्प ही होगा।
और मैं आपको आज बताना चाहूँगा, बड़ी खुशी की बात है कि हमारा खुशी ग्रुप मैम अंजलि महंती एंड आदिति महंती के साथ मिलकर मिस्टर मिस एंड मिसेस कॉस्मोनेशन एक फैशन शो ऑर्गेनाइज किए हैं जो कि नवंबर में होगा और इसका ग्रैंड फिनाले भुवनेश्वर में होगा। तो काफ़ी खुशी की बात है जो मिस अंजलि मैम हम लोगों को सपोर्ट करिए खुशी, ये काफ़ी गर्व की बात है कि छोटे छोटे जगह से लोग जाएंगे वहाँ पे फैशन शो में भाग लेंगे और हमारे देश का नाम रोशन करेंगे। राहुल दुबे, प्रदेश अध्यक्ष उड़ीसा हिंदू राष्ट्र शक्ति। आज 75वां इंडिपेंडेंस डे का क्या बोलेंगे पूरे देशवासियों को? आज हम लोग को बहुत गर्व और उल्लास की बात है कि हम लोग 75वां स्वतंत्रता दिवस अमृत महोत्सव के रूप में मना रहे हैं। ये हम सभी भारतवासियों के लिए बहुत गर्व की बात है और इसके उपलक्ष में आज बड़बिल में हम लोग तिरंगा यात्रा निकाले हुए हैं जो कि सारे लोग यहां पे आए हुए हैं और तिरंगा यात्रा में बढ़ चढ़ के भाग ले रहे हैं और ये हम लोग के लिए बहुत गर्व की बात है। एक त्यौहार के रूप में हम लोग मना रहे हैं और हर घर तिरंगा अभियान हम लोग का चला है, हर घर तिरंगा लग भी गया है और हम लोग इसको बहुत ही अच्छा और सफल बनाएंगे। केन्दुझर बड़बिलु देवव्रत पात्र रिपोर्ट सकाळ खबर।